क्या आप भी ध्रुव राठी जैसे एडिटिंग करना चाहते हो लेकिन आपके पास साउंड इफेक्ट्स नहीं है? डोंट वरी, इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ 150 प्लस साउंड इफेक्ट्स, वो भी बिल्कुल फ्री में। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक करके आप उन साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन रुको रुको, अगर आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा एरर दिखेगा। तो चलो आप देखते हैं कि कैसे डाउनलोड करें। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को कॉपी करके व्हाट्सएप में जाके वहाँ पेस्ट करके उसके बाद में http://drive.google.com में बाद में driv बाद में ई रख के सेव कर दो। सेव करने के बाद उस लिंक पे क्लिक करने से आपके सामने एक ड्राइव ओपन हो जाएगा। वहां से आप साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हो। होप यू लाइक दिस वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।